क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है? शायद आपको भी यही बताया गया होगा कि जब कोई हमें याद करता है तभी हिचकी आती है, लेकिन ऐसा नहीं होता। दरअसल हमारे लंग्स और पेट के बीच में डायफ्राम नाम की एक मसल्स होती है और जब हम सांस लेते हैं तो ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता रहता है। लेकिन जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या फिर इतना ज्यादा खाना खा जाते हैं कि पेट में जगह ही नहीं बचती, जिससे डायफ्राम ऊपर नीचे नहीं हो पाता और अजीब तरह से काम करने लगता है, जिससे गले में मौजूद एक मसल जो कि सांस लेते समय खुलती और बंद होती है, उसके भी दौरे पड़ने लगते हैं और इसी कारण से हमें हिचकी आने लगती है।